अरे आ गया देखिए दोनों। और ये खजूर का पेड़ देख रहा, गढ़े कितना भर गया। देखा कल था एक राम वीडियो शूट बड़ा मस्त लग रहा है। खाली पानी से ब्रिजवा में, अरे ब्रिजवा रे सामने पूरा ब्रिज चलना आता है। ब्रिजवा पानी ना जा सकते। अरे नहीं बीच उधर पड़ेगा, चलो उधर से। ना रे गड्ढा नहीं है साले, अरे गड्ढा ही गड्ढा जी, यहाँ याद है यहाँ कहाँ गड्ढा जी। अरे गड्ढा कहाँ है रे? तो क्लियर दिख रहा है गड्ढा नहीं है। उधर चलिए ना, उधर भी पानी है। वहाँ का जी गड्ढे को वाटर प्रूफ लेना पड़ेगा बोला। तो देख सकते हैं आप हम लोग जा रहे हैं अभी। सुहाना मौसम एकदम देखिए। इसमें वीडियो शूट कितना खतरनाक होगा समझ रहे आप। मस्त वाला पकड़ रहे, अरे भाग रहे, पूरा पानी पानी भाग लो रे भाई। सूखा रेगिस्तान में बाढ़ आ गया जी, पूरा हरियाली छा गया एकदम। भाग रहे भाग रहे भाग भाग रहे। कल जो चप्पल को लिया था नहीं ऐसा। चलो रे भाग रहे भाग रहे भाग गिर चल रे भाई। We achieved our goals. Comes on Dhardhadi, which has been Suhana motion and like a later hot or a and it's like a you're fucking fucking अरे सड़क के सुंदर वहाँ पे है। यहाँ पे आ गया ऋतिक भी। हरा घास हरा टी शर्ट, ऋतिक करेगा पक्का विकास। कल्टा फोटो हमारे लगाओ बैठा बैठा आपका लगे चल के ना जाइएगा जी। गढ़ाई यार दो को 10 चाका घुस जाएगा एकरा में, वो भी लंबे लंबे। वहाँ पे जो फिसला नहीं है, फिसला नहीं है ये गाय ये पूरा गड्ढा है। हो गया डालता चिकन के लोने जी। कल्टा है ना रे कल्टा, आराम से आगे बाबू, फिसला ना रही है देख। ऐसा रे अरे हम मस्त है यहाँ फिसन देख, यहाँ फिसन है यहाँ पे। कल्टा इधर